टाइम टेस्टेड दादी नानी के खजाने से आज लेकर आए हैं एक पावर पैक ड्रिंक निशास्ता, जिसमें खसखस जो खांसी और सर्दी के लिए, सफ़ेद मिर्च और केसर आंखों की रोशनी और जोड़ों के दर्द के लिए, बादाम वो तो आप सबको पता ही है, इट इज़ फुल ऑफ ओमेगा 3, एंटीऑक्सीडेंट, फुल ऑफ विटामिन्स एंड मिनरल्स, मिश्री और दूध एसिडिटी और अनीमिया को दूर करने की जिसमें क्षमता है, और फिर शुद्ध घी में पका हुआ। तो जान लीजिए कुल मिला के ये सर्दियों के लिए एक रामबाण औषधि है और टेस्ट में ये लाजवाब। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल पूज देसी किचन। तो चलिए बनाते हैं आज पावर पैक ड्रिंक निशास्ता। हेल्दी निशास्ता बनाने के लिए हमने 100 ग्राम बादाम लिए हैं। ये कागजी बादाम है, आप किसी भी क्वालिटी का बादाम ले सकते हैं। 25 ग्राम पोस्ता दाना या खसखस या जिसको पॉपी सीड्स भी कहते हैं, ये हमने लिया है। इसको हम पहले अच्छी तरह से साफ कर लेंगे एक बारीक छलनी में डाल के, जिसके इसका सारा डस्ट निकल जाए। ये 10 ग्राम हमने सफ़ेद वाली मिर्च ली है। इजली मार्केट में ये मिर्च अवेलेबल होती है। 5 ग्राम के करीब ये मगज़ है। यहाँ पर हमने ये खरबूजे का बीज लिया है। अच्छी तरह इसको भी हमने साफ कर लिया है, जितनी इसकी डस्ट है उसको निकाल दी है। मिश्री ली है, ये देसी मिश्री है, आप जो भी मिश्री मार्केट में अवेलेबल हो वो ले सकते हैं। सब चीज़ों को हम पहले ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। एक पैन में सबसे पहले हम बादाम को ड्राई रोस्ट करते हैं। बादाम को हम धीमी आंच पे ड्राई रोस्ट करेंगे, जिससे कि बादाम जले नहीं। बादाम ड्राई रोस्ट हो चुका है, इसको एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं। सेम पैन में हम खसखस या पॉपी सीड्स को ड्राई रोस्ट करते हैं। इसके लिए भी हम फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे, क्योंकि ये बहुत जल्दी जल जाता है। खसखस भी भुन गया है, ड्राई रोस्ट हो गया। इसको भी सेम प्लेट में हम निकाल लेते हैं। उसी पैन में हम मगज को भी ड्राई रोस्ट कर लेते हैं और इसको भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। सब चीज़ें अच्छी तरह भुन गई हैं, ठंडी भी हो गई हैं। अब हम इसको सफ़ेद मिर्च के साथ सब चीज़ों को एक मिक्सर ग्राइंडर में डालकर हम इसका एक फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेते हैं। ओरिजिनल रेसिपी में सब चीज़ों को पहले भिगो दिया जाता है। भिगोने के बाद इसको पीस लिया जाता है और फिर इसको घी में भून के इसका एक हलवा बनाते हैं। उसमें टाइम भी काफ़ी लगता है और घी भी काफ़ी क्वांटिटी में लगता है। भुनने में बहुत मेहनत लगती है, इसलिए हमने इसको पाउडर बनाकर रख लिया है। जब चाहे आप इसको तब दूध में डालकर इसका हम मिल्क बनाकर निशास्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। हमने यहाँ पर 100 ग्राम मिश्री ली है। आप मीठा अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लें। थोड़े से हमने इस पे केसर के धागे भी डाले हैं। अब हम एक फाइन पाउडर बनाकर इसका तैयार कर लेते हैं। सब चीज़ों का फाइन पाउडर एक बनकर तैयार हो गया है। याद रखिएगा कि हमको सब चीज़ें ठंडी करके ही इसका पाउडर बनाकर तैयार करना है। अब हम इसको एक कंटेनर या जार में, एयरटाइट जार में इसको हम भर लेते हैं इस पाउडर को, और जब ज़रूरत होगी हम तब इस पाउडर को इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अब निशास्ता बनाते हैं। एक हैवी बॉटम भगोना या कढ़ाई में 1 चम्मच देसी घी डालते हैं। देसी घी गरम हो गया है। अब 2 कप दूध बनाने के लिए हमने 2 से 2.25 चम्मच जो पाउडर बनाया है वो पाउडर इसमें डालते हैं। इसको केवल हम कुछ सेकंड्स के लिए पाउडर को भून लेते हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें ऑलरेडी रोस्टेड है। पाउडर भी अच्छी तरह भुन गया है देसी घी में। अब हम इसमें 400 ml दूध डालते हैं। हमने यहाँ पर फुल क्रीम मिल्क लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे
मिश्री का पाउडर और ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। दूध को 1-2 उबाला आने तक हम इसको कुक करेंगे। दूध को अच्छी तरह से बराबर चलाते रहेंगे जिससे कि दूध उबल के बाहर ना आए। पाँच से 7 मिनट दूध को उबालेंगे और एक कप में हम दूध को डालकर सर्व करेंगे। निशास्ता में क्रंची टेस्ट लाने के लिए आप कटे हुए मुनक्का और भीगे हुए फाइनली चॉप्ड बादाम को भी ऐड कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आए तो सबके साथ शेयर ज़रूर करिएगा। रेसिपी को लाइक भी ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी हर आने वाली रेसिपी आपको तुरंत मिल सके। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। टिल देन बाय एंड टेक केयर।